Before we start preparation for any competitive exam, it is very important that we are aware about the eligibility requirements. We should check whether I am eligible or not to give this particular exam. Hello guys, welcome to our channel anujindal.in. My name is Chetan and today I am going to discuss with you the eligibility criteria for SEBI Grade A exam 2023. Okay, so if you are preparing for SEBI 2023, if you are planning to give this exam, it is very, very clear that we should we should not have any doubt regarding the eligibility criteria of this prestigious examination, because a lot of students have a lot of queries. Okay, let us start with the session. Yes, so this is the entire live class schedule. So we are offering live classes for all these three important regulatory body examinations, that is RBI, SEBI and NABARD. And this is the days and the time which is being allotted to different subjects. You can go through it. And also you can call to our counselor. You can call on 9999466225 if you have any query regarding the course. Okay, that how do we teach, etc, etc. And this is our application, which is a one-stop solution for, you know, your preparation for all the important regulatory body examinations and other exams like UGC, etc. Okay. So basically, if I talk about eligibility criteria, we'll talk upon two things. That is, number one, age limit, and secondly, educational qualification requirement. Age limit discuss karne se pehle baat karenge number of attempts ki. See, RBI grade B ki baat kare, UPSC ki baat kare, there is a limit on the number of attempts which you can give. Like RBI mein there are maximum 6 attempts which you can give. I think it is 6 also for UPSC. But SEBI mein there is no such limit. They have given an age limit, lekin number of attempts ki koi limit nahi hai. So that's a big good news, that we should not waste any, you know, year without giving the exam. We should write the exam till we clear it, because there is no restriction on the number of attempts. So humko har saal exam de dena chahiye. Okay, even if we are less prepared in a particular year, but then also it will help us. Okay, so that's the plus point for this exam. And moreover, very, very important, there is no minimum age limit. Generally exams mein minimum age limit hoti hai, which is generally 21 years. Okay, because wo ek graduate minimum graduation mangte hain aapse. यहाँ पे भी आपसे एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस में ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन मांगेंगे, वी विल डिस्कस, बट मिनिमम एज लिमिट यहाँ पे कोई डिफाइन नहीं की गई है. बट ऑब्वियसली मैक्सिमम एज लिमिट हैज बीन गिवन बाय सेबी, विच इज 30 इयर्स, एंड दैट दिस इज फॉर अनरिजर्व्ड कैटेगरी. फॉर रिजर्व कैटेगरीज आई विल टेल यू व्हाट इज द एज लिमिट इन अ व्हाइल, बट फॉर अनरिजर्व्ड कैटेगरी द मैक्सिमम एज इज 30 इयर्स. Now for, you know, checking whether you are 30 years or not, they will give you a cutoff date. Okay, to give an example, aapko notification jab aayegi, ek cutoff date likhi hoti hai, that till this date, aap 30 cross aapne na kiya ho. Okay, for example, wo jo cutoff date denge, us date tak, aap, you should be less than 30. Even 30 bhi nahi honne chahiye. Thik hai? Jaise ki, the notification generally contains this statement which says, the candidate must not have exceeded the age of 30 years as on December 31st, 2022. Now, because we are assuming exam January mein hoga, so the cutoff date according to that, it should be 31st December 2022. So 31st December 2022 tak aap, you should be less than 29. Matlab, agar 31st December ki baat karun, that particular date, us particular date pe aapki age 30 nahi honi chahiye, it should be less than 30. Okay, which means the candidate must have been born on or after 1st January 1993. See, these dates, ye jo maine li hai, I have taken them assuming ki exam January mein hoga. Okay, exam late hoga, for instance, in case aisa hota hai, to fir ye cutoff dates bhi thodi aage ho jayengi, they will shift a little later. Okay, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है. देन अगर मैं बात करूं अपर एज लिमिट की, तो 30 इयर्स मैंने आपको बोला है, बट फॉर रिजर्व कैटेगरीज उनको थोड़ी सी रिलैक्सेशन मिलती है. ओके, सो फॉर एससी एंड एसटी द मैक्सिमम एज लिमिट विल बी 35, बिकॉज 5 साल की रिलैक्सेशन दी जा रही है. फॉर अ कैंडिडेट बिलोंगिंग टू ओबीसी कैटेगरी द मैक्सिमम एज लिमिट विल बिकम 33. ओके, 35, 33. एंड देयर आर सम अदर कैटेगरीज ऑल्सो, लाइक पर्संस विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज, for them 10 year relaxation, so their
maximum age limit becomes 40, and these relaxations, they are cumulative. Cumulative means if a person is from OBC category plus he also belongs to person with benchmark disability category, then 10 year relaxation from here and 3 years from here, they will get added up. This means cumulative. So total relaxation would be given is 13 years, which means he can give exam up till 43 years of age. This is the meaning of cumulative. Okay. So as I mentioned, relaxation of 13 years for PWBD and OBC, a candidate belonging to both the categories. Relaxation of 15 years, that is 10 plus 5 for a person belonging to PWBD and SCST. And if a person is an, ex-serviceman. Ex-serviceman means he has served in the Indian Army. So in Indian Army, there is permanent commission and short selection commission. Okay. So two commissions hoti hai. So agar aapne 5 saal ki service di hai, usme humne criteria diya hai ki aapne 5 saal ki continuous service di hai, agar Indian Army mein, to bhi 5 saal ki relaxation mil jati hai. Okay. Which means 35 years would be the upper age limit for ex-serviceman. Yahan pe bhi cumulative rahega. For example, आप एक्स सर्विसमैन भी हो, ओके, प्लस यू बिलोंग टू ओबीसी कैटेगरी, प्लस यू बिलोंग टू लेट्स से पीडब्ल्यूबीडी आल्सो, फॉर इंस्टेंस, तो तीनों की जो रिलैक्सेशन है तीनों ऐड हो जाएंगी. या फिर यू बिलोंग टू एक्स सर्विसमैन प्लस यू बिलोंग टू एससी और एसटी कैटेगरी, देन 5 इयर्स फ्रॉम हेयर एंड 5 इयर्स फ्रॉम हेयर. ओके, तो टोटल 10 इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाएगा. आई होप एज लिमिट का जो क्राइटेरिया है वो बिल्कुल क्लियर होगा. एज लिमिट में इतनी कंफ्यूजन नहीं होती है जनरली. कंफ्यूजन किस में आती है? एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में, तो उसकी बात करेंगे. और ये जो मैं आपको एलिजिबिलिटी बता रहा हूं, आई एम ओनली टेलिंग फॉर जनरली स्ट्रीम. देखो, सेबी ग्रेड एग्जाम जो होता है वो 5 या 6 स्ट्रीम्स के लिए होता है, लाइक जनरल, लीगल, इंजीनियरिंग, आईटी, ओके, रिसर्च स्ट्रीम. तो ऐसे 5-6 स्ट्रीम्स हैं ऑफिशियल लैंग्वेज. तो यहां पे मैं जनरल स्ट्रीम के लिए ही बात करने वाला हूं. ओके ओके, चलिए, आई थिंक यहां तक क्लियर होगा. अब बात करूंगा मैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की फॉर जनरल स्ट्रीम. जनरल स्ट्रीम कह रहा हूं, आई एम नॉट टॉकिंग जनरल कैटेगरी, ठीक है. जनरल स्ट्रीम का जो एग्जाम होता है उसकी बात कर रहा हूं. तो उसमें दे हैव गिवन दिस 4 ऑप्शंस, ठीक है. अगर आप इनमें से एक भी सेटिस्फाई कर रहे हो तो यू कैन गिव द एग्जाम, विच मीन्स या तो आपके पास मास्टर्स डिग्री हो इन एनी डिसिप्लिन, ठीक है, कुछ भी, चाहे साइंस साइड से हो आप, कॉमर्स साइड से हो, ह्यूमैनिटीज साइड से हो, ठीक है, लैंग्वेज करी है आपने, कोई भी आपने किसी भी स्ट्रीम में, किसी भी डिसिप्लिन में, अगर आपने आपके पास मास्टर्स डिग्री है, देन यू आर एलिजिबल टू गिव दिस एग्जाम, नंबर 1. नंबर 2, बैचलर्स डिग्री इन लॉ. अगर आपके पास लॉ में बैचलर्स डिग्री है तो मास्टर्स डिग्री की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आप बैचलर्स डिग्री के बेसिस पे ही एग्जाम दे सकते हो. या फिर अगर आपके पास बैचलर्स डिग्री इंजीनियरिंग में है, विच मींस बीटेक, तो बीटेक की बात कर रहे हैं, बीएससी नहीं आएगा इसमें, ठीक है, बीटेक ही आएगा, बीएससी विल नॉट कम हियर, ठीक है, तो बीटेक डिग्री है तो भी आप एग्जाम दे सकते हो, आपको तब भी मास्टर्स डिग्री की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है. तो बेसिकली मतलब क्या है, अगर इन दोनों के अलावा कोई बैचलर्स डिग्री है तो आपको मास्टर्स भी चाहिए. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर अ बीकॉम ग्रेजुएट तो आप एग्जाम नहीं दे सकते, बिकॉज आपको मास्टर्स भी चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में हो, चाहे एमकॉम हो, चाहे एमबीए हो, चाहे किसी और स्ट्रीम में हो. सिमिलरली अगर आपने बीएससी कर रखा है फिजिक्स में तो भी आप एग्जाम नहीं दे सकते, बिकॉज दिस इज नॉट एन इंजीनियरिंग डिग्री, ना ही ये लॉ की डिग्री है, तो आपको मास्टर्स भी चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में, ठीक है. आई होप दिस इज वेरी वेरी क्लियर. और अगर आपके पास कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, लाइक इफ यू आर अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, और इसमें भी 4 ही ऑप्शंस दिए हैं सेबी ने, इसके अलावा कोई नहीं चलेगा, चार्टर्ड फाइनेंशियल एनालिस्ट, और यू आर अ कंपनी सेक्रेटरी, और यू आर अ कॉस्ट एंड वर्क्स अकाउंटेंट, जिसको अब हम सीएमए बोलते हैं, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, ठीक है, इसका नाम चेंज हो गया है. तो अगर इन 4 में से भी आपके पास कोई क्वालिफिकेशन है, कोई भी एक, तो भी आप एग्जाम लिख सकते हो, विच मीन्स आपके पास इन 4 में से कोई भी एक क्वालिफिकेशन है तो भी आप एग्जाम लिख सकते हो. अब इसमें चाहे आपने ग्रेजुएशन किया हो ना किया हो, दैट डज नॉट मैटर, बिकॉज अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंसी, आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हो तो आपके लिए ग्रेजुएशन मैंडेटरी नहीं होती. पीपल डू इट बट दैट इज नॉट मैंडेटरी. ओके, सो दिस इज द क्वालिफिकेशन. तो इनमें से कोई भी एक अगर आप सेटिस्फाई कर रहे हो, यू कैन गिव द एग्जाम, यू कैन राइट द एग्जाम. ओके, बट इसमें कुछ छोटी छोटी चीजें और हैं जिसके बारे में अभी हम डिस्कस करते हैं. फॉर इंस्टेंस, सबसे पहली बात तो कोई मिनिमम मार्क्स की रिक्वायरमेंट नहीं है.
चाहे आपने लॉ में बैचलर्स किया हो या आपने इंजीनियरिंग में बैचलर्स किया हो, ठीक है, या फिर आपने किसी डिसिप्लिन में मास्टर्स डिग्री करी है, ओके, और यू इफ यू आर अ चार्टर्ड अकाउंटेंट और अ सीएफए, तो मिनिमम मार्क्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है. यू शुड हैव दैट क्वालिफिकेशन, दैट इज सफिशियंट. दे आर नॉट स्पेसिफाइंग एनी मिनिमम मार्क्स विच इज रिक्वायर्ड, ठीक है. तो ये बहुत प्लस पॉइंट है, ओके. देन पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा इन एनी डिसिप्लिन. देखो, हमने बोला आपके पास मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए, लेकिन अगर डिग्री नहीं है लेकिन पोस्ट ग्रेजुएट का डिप्लोमा भी है, दैट कैन ऑल्सो वर्क, प्रोवाइडेड जो आपका डिप्लोमा है इट इज रिकॉग्नाइज्ड एज इक्विवेलेंट टू अ मास्टर्स डिग्री. तो जैसे पीजीडीएम होता है, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा इन मैनेजमेंट, ठीक है, तो कुछ इंस्टीट्यूट से जो आप पीजीडीएम करते हो वो डिग्री के इक्विवेलेंट होती है, लेकिन कुछ इंस्टीट्यूट्स की जो पीजीडीएम होती है वो डिग्री के इक्विवेलेंट नहीं होती. तो ये चीज आपको अपने कॉलेज से पूछना पड़ेगा, ओके. अगर अभी आपने मास्टर्स नहीं करा है तो मास्टर्स में एडमिशन लेने से पहले आपको उस इंस्टीट्यूट से, उस कॉलेज से पूछना चाहिए कि वेदर दिस डिप्लोमा इज इक्विवेलेंट टू अ डिग्री और नॉट. ये आपका, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, ओके. कॉलेजेस, इंस्टीट्यूट्स जनरली नहीं बताते हैं, ना ही वो अपने प्रोस्पेक्टस में मेंशन करते हैं, आपको पूछना पड़ेगा. तो अगर आपने किसी भी स्ट्रीम में, किसी भी डिसिप्लिन में डिप्लोमा करा है, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा करा है, तो यू हैव टू आस्क योर इंस्टीट्यूट कि वेदर इट इज कंसिडर्ड इक्विवेलेंट टू अ मास्टर्स डिग्री और नॉट. तो अगर वो मास्टर्स डिग्री के इक्वल है तो ही आप अप्लाई कर सकते हो फॉर सेबी एग्जाम, अदरवाइज नहीं कर सकते. बिकॉज द ओनस लाइज ऑन यू, आपको डॉक्यूमेंट्स शो करना पड़ेगा, ओके, कि मेरी मास्टर्स डिग्री, मेरा डिप्लोमा मास्टर्स डिग्री के इक्विवेलेंट है. सो द ओनस इज ऑन द कैंडिडेट, ओके. तो आपको अपने यूनिवर्सिटी से, अपने इंस्टीट्यूट से, अपने कॉलेज से पूछना पड़ेगा कि वेदर द डिप्लोमा विच दे आर ऑफरिंग, वेदर इट इज इक्विवेलेंट टू अ मास्टर्स डिग्री. क्या वो एक मास्टर्स डिग्री के इक्विवेलेंट रिकॉग्नाइज किया जाता है कि नहीं किया जा रहा है, ठीक है, बाय योर इंस्टीट्यूट. देन इफ यू हैव अपीयर्ड फॉर फाइनल एग्जाम, देखो जो लोग फाइनल एग्जाम दे चुके हैं, अगर आपका एनुअल मोड है तो अगर आपने सेकेंड ईयर के एग्जाम दे दिया, बिकॉज मास्टर्स में दो साल की मास्टर्स है, तो अगर आपने सेकेंड ईयर के एग्जाम दे दिए हैं तो भी आप सेबी एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हो. यू कैन फिल द फॉर्म अगर आपने एग्जाम दे दिया है. और अगर सेमेस्टर सिस्टम है तो अगर आपने फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम लिख लिए हैं, अगर आपने फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम दे दिए हैं, रिजल्ट नहीं आया अभी, बट स्टिल आप अप्लाई कर सकते हो. यू कैन फिल द फॉर्म ऑफ सेबी, ठीक है. तो दिस शुड बी वेरी वेरी क्लियर. बट आपका फाइनल सिलेक्शन होने से पहले पहले आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, यह कंडीशन है. आप एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन सेबी का जब फाइनल सिलेक्शन लिस्ट आएगी, मतलब जब अगर आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है, तो उससे पहले पहले आपके पास आपका पोस्ट ग्रेजुएट का रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट आ जाना चाहिए. दिस इज द रिक्वायरमेंट. तो क्योंकि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे डॉक्यूमेंट शो करने पड़ेंगे, और जो आपको, आपका जो पोस्ट ग्रेजुएशन का या ग्रेजुएशन का जो रिजल्ट आएगा, ओके, उसकी डेट होगी, तो वो डेट आपको दिखानी पड़ेगी कि किस डेट पे आप पास हुए हो, ओके. सो दे विल चेक अकॉर्डिंगली, ठीक है. सो बी वेरी वेरी क्लियर कि सारी एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स आप फुलफिल करो, बिकॉज फिर आप, देखो, आप मेहनत करोगे, प्रिपेयर करोगे, एंड इफ यू गेट रिजेक्टेड ड्यू टू दिस टेक्निकल ग्राउंड्स, तो काफी बुरा लगता है, ओके. सो मेक श्योर यू आर एलिजिबल, ओके. आई होप दिस इज वेरी वेरी क्लियर. सो दिस इज ऑल आई वॉन्टेड टू डिस्कस अबाउट एलिजिबिलिटी, बिकॉज एलिजिबिलिटी एक ऐसा टॉपिक है जिसमें लोगों को बहुत कंफ्यूजन रहती है. आई गेट अ लॉट ऑफ क्वेरीज, टेलीग्राम पे भी बहुत क्वेरीज आती हैं, यूट्यूब पे, पीपल आर वेरी कंफ्यूज्ड वेदर आई एम एलिजिबल और नॉट. और जो मेजॉरिटी कंफ्यूजन होती है, दैट इज रिगार्डिंग जिन लोगों ने डिप्लोमा किया होता है. तो जिन लोगों ने पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किया है, दे हैव टू आस्क देयर रिस्पेक्टिव इंस्टीट्यूट, देयर कॉलेज और यूनिवर्सिटी, कि क्या उनका डिप्लोमा मास्टर्स डिग्री के इक्विवेलेंट रिकॉग्नाइज होता है, नहीं होता है. तो दे हैव टू डू दैट जॉब फॉर देमसेल्फ. इसके अलावा कुछ लोगों को ये कन्फ्यूजन होती है कि अभी हमने सीए फाइनल एग्जाम लिख दिया है बट अभी रिजल्ट नहीं आया है. तो देखो, सीए फाइनल अगर आपने लिखा है, रिजल्ट नहीं आया है, आपको पता है सीए का पासिंग रेट बहुत कम होता है, ठीक है. तो ऑब्वियसली आप अश्योर तो नहीं हो कि आप सीए क्लियर कर ही लोगे. तो यू कैन राइट द एग्जाम इफ यू आर वेरी कॉन्फिडेंट कि मैं क्लियर कर ही लूंगा, या फिर इफ यू आर प्रिपेयर्ड कि अगर मेरा सीए क्लियर नहीं होगा तो फिर इट्स जस्ट अ प्रैक्टिस एग्जाम फॉर मी, वो मेरा काउंट, मतलब सेबी विल नॉट कंसिडर मी. तो बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट. एज फार एज मेंबरशिप इज कंसर्न, देखो, अगर आप सीए फाइनल क्लियर कर लेते हो, उसके बाद 15 दिन की कुछ ट्रेनिंग होती है, आई थिंक
उसके बाद यू बिकम अ मेंबर ऑफ ICAI. तो वो मेंबरशिप, इवन इफ यू आर स्टिल नॉट अ मेंबर, लेकिन दैट इज नॉट वेरी एसेंशियल. ये फाइनल अगर आपका क्लियर है वो इंपॉर्टेंट है. मेंबरशिप का प्रोसीजर बहुत लंबा नहीं होता, 15-20 दिन का होता है, तो वो आपके पास आ जाएगी मेंबरशिप. बट अगर आपका सीए फाइनल क्लियर है तो आप अप्लाई कर दो, बिकॉज मेंबरशिप तो आप विद इन द ड्यू कोर्स ऑफ टाइम, जब तक सेबी का प्रोसीजर चलेगा तब तक आपके पास मेंबरशिप आ ही जाएगी, तो उसमें कोई इतनी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है. ठीक है, तो आई थिंक दैट इज ऑल विच आई वॉन्टेड टू डिस्कस इन टूडेज सेशन. बाकी कुछ भी क्वेरी है, कुछ भी डाउट है, यू कैन पोस्ट इट बिलो दिस वीडियो इन द कमेंट्स. तो मैं कमेंट्स में कुछ स्पेसिफिक क्वेरी होगी जिन लोगों की, वो मैं आंसर कर दूंगा. बट आई थिंक, आई होप मैंने मैक्सिमम क्वेरीज आप लोगों की आंसर कर ही दी है थ्रू दिस सेशन. ओके, सो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड. चलिए गाइज, ऑल द वेरी बेस्ट. आई होप आप लोग अपनी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे होंगे. सो प्लीज डू नॉट डिले प्रिपरेशन फर्दर. प्रिपरेशन अभी से आप लोगों को स्टार्ट कर देनी चाहिए, बिकॉज मैं बार बार कह चुका हूँ कि एग्जाम जनवरी में हो सकता है. सो अप्लाइंग द प्रिंसिपल ऑफ प्रूडेंस, अप्लाइंग द प्रिंसिपल ऑफ कंजर्वेटिज्म, इट इज बेटर कि हम पहले से ही प्रिपेयर्ड रहें. ओके, तो चाहे एग्जाम फिर जनवरी में हो, चाहे इन केस थोड़ा लेट भी हो जाए, बट वी शुड बी वेरी प्रिपेयर्ड, बिकॉज एग्जाम कैन हैपन इन जनवरी. लास्ट टाइम जनवरी में ही हुआ था. ओके, चलिए गाइस, ऑल द वेरी बेस्ट, गुड लक, हैव अ नाइस डे, एंड जय हिंद.